रात के अंधेरे में एक आवाज आई, रेन, चोरी हो गई है। बिल्ड अप। फ्रॉग डिटेक्टिव जंगल पहुंचा। हर तरफ सूखा, जानवर परेशान। रैबिट ने कहा, कल रात क्लाउड्स आए थे, फिर गायब हो गए। फ्रॉग डिटेक्टिव एक पुराने हिल के अंदर गया और वहाँ एक बड़ा ग्लास डोम और उसके अंदर रेन क्लाउड्स बैंड थाई और सामने खड़ा था फॉक्स इंजीनियर। अचानक डोम क्रैक होने लगा। फ्रॉग डिटेक्टिव चिल्लाया, अगर ये टूट गया तो पूरा जंगल फ्लड हो जाएगा। फॉक्स घबरा कर बोला, अब क्या करें?